हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं। उम्मीद करते हैं कि आप सभी कोई अच्छे होंगे। आपको मेरे यूट्यूब चैनल एस टैलेंट में स्वागत है। आज हम वीडियो बनाने जा रहे हैं। इसका यह पूरे प्राइवेट शिक्षकों को समर्पित है। इस लॉकडाउन में उन सभी का जॉब चला गया था और वे बेरोजगार बैठे हुए थे। उनके पास कोई आमदनी का जरिया नहीं था। तो चलिए शुरू करते हैं। एक लिखो तेज पत्ता। एक तेज पत्ता मतलब 100 ग्राम तेज पत्ता 100 ग्राम। तेज पत्ता 100 ग्राम। बड़ी इलायची छोटा पैकेट। बड़ी इलायची छोटा पैकेट। कलौंजी। कलौंजी। कलौंजी ये भी लिखो 50 ग्राम। राई। राई। हाँ राई। हाँ लिख लिया राई 100 ग्राम। मलका आधा किलो। मलका। हाँ। अरहर की दाल आधा किलो। मसूर की दाल लिखो। मसूर की दाल 1 किलो। उड़द साबुत। उड़द साबुत आधा किलो। साबूदाना। साबूदाना 250 ग्राम। 250 ग्राम। हाँ। शिकाकाई लिखो। शिकाकाई आधा किलो। शिकाकाई हाँ। ठीक। दालचीनी 100 ग्राम। दालचीनी 100 ग्राम। हाँ। और काजू बादाम नहीं, काजू बादाम आसान है। मुनक्का लिखो। मुनक्का 250 ग्राम मुनक्का ठीक है। और लिखो अजीनोमोटो। अजीनोमोटो। अजीनोमोटो 200 ग्राम। 200 ग्राम। अच्छा एक आखिरी लिखो अखरोट। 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 हाँ, कितना? आधा किलो अखरोट बस। हाँ, ठीक है। ठीक है। हाँ हाँ। कहाँ भिजवाना है पता बताइए। भिजवाना नहीं है, भिजवाना नहीं है। हम खुद आएंगे अभी आधे घंटे में। हाँ मैं बनवा के रख रहा हूँ फिर मैं। हाँ ठीक है। बंधवाने की जरूरत नहीं है। अपनी बस ये कॉपी तैयार रखना और चीटिंग मत करना। अब आ रहे हैं आधे घंटे में, चेक करेंगे पूरा क्या क्या तुमने सही लिखा गलत लिखा है। कितनी काय करेंगे? हमें क्या पता भाई। हेलो? हाँ अरे पैसा सुन लो कितना हुआ है। किस चीज का पैसा? इमला लिखवाने का कब से पैसा होने लगा? इमला? इमला लिखवा रहे थे तुम्हें। हिंदी का टीचर है ना हम, आज का नौकरी चली गई हमारी तो हमें लगा ऐसे ही पढ़ा ले। किसी को बहुत जोर से इमला लगी थी हमें। कौन? अरे गाली का गुस्सा का। अरे एक बार इमला फ्री में पढ़ा रहे हैं। पढ़ेगा इंडिया तभी ना बढ़ेगा इंडिया। चप्पल से मारेंगे फ्री में पढ़ाने के लिए। चप्पल भी लिखो। चप्पल च आधा पा पूरा पा ल। तुम्हारी तुमको हम पढ़ा देंगे। टाइम खराब करते हो। रखो फोन। ये लिखो ये जो तुमने अभी बोला लंबा सा। आपको यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी। मेरे वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।